हेलो स्टूडेंट्स, अ वेरी वार्म वेलकम इन एवर स्टडी क्लासेस। एवर स्टडी क्लासेस की 5 मिनट लेक्चर सीरीज में वंस अगेन आई वेलकम यू ऑल। टुडे वी आर टेकिंग यूजीसी नेट पेपर 1 टॉपिक, दैट इज इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग मॉडल। So students, before going with the further discussion, let me tell you about the courses which we are currently offering for paper 1 and paper 2. For paper 1, we have mini combo pack and complete course, and for paper 2, we have these many different courses. And for any information, you can visit our website www.everstudy.co.in. So today's topic is information processing model. So friends, before going with this topic, just students take a second to think about everything you have done today. मतलब from morning to evening आपने जो भी information gather करी है, just think about it. So I think you have taken a way more information than you can possibly remember in detail. आपने इतनी information gather कर ली है कि उसको detail में याद रख पाना, it's not that easy task, because you have seen something, you have read out something, you have touched something, you have tasted something, you have smelled something. Okay, so today's topic is all about information. कि आप information कैसे gather करते हो, कैसे उसको organize करते हो, how कैसे आप उसको store करते हो, and how you retrieved or how you recall that information. So information processing model को हम information development model भी बोलते हैं, and it is given by one of the famous psychologist Atkinson Shiffrin. Information processing एक learning theory है जो explain करती है कि stimuli कैसे हमारे mind में, कैसे हमारी memory system में information को enter करवाती है, और stimuli सिर्फ वो information enter करवाती है जिस पे हम attention देते हैं, right? उसके बाद what happens, हम वो information select करते हैं, उसको organize करते हैं, store करते हैं, and then हम retrieved करते हैं. This model is used by cognitive psychologist. The word cognitive basically means mental action. Okay, or we can say when you are involving in something very much consciously. So with the help of this model, the cognitive psychologist explain and describe the mental process of human mind. This model links the thinking process of a human with working of a computer. मतलब psychologist ने इसको propose करा था कि जो human का mind है वो computer की तरह work करता है. Okay, he proposes that our brain is similar to computer. Just like computer, human mind's information gather करता है, information को input करता है, organize करता है, store करता है, and it retrieve that information at a later time. So student, जो information processing का model होता है उसके कुछ steps होते हैं, उसकी कुछ memories होती हैं कि ये information कैसे process होती है. So these are the types of memory in information processing model. First is sensory memory. Sensory memory basically means getting the inputs. Likewise in computer, when information is entered by means of input devices, हम कोई भी information जब computer में डालते हैं तो हम keyboard की help से, scanner की help से, या XYZ किसी की भी help से, जो भी हमारे input devices होते हैं उसकी help से हम information को input करते हैं. But when it comes to human mind, the input device is called sensory or registers, which are composed of sensory organ like eyes. Eyes यहाँ पे हमारी iconic memory होती हैं, and ears यहाँ पे हमारी इकोनिक वैल्यू होते हैं. मतलब जो हम सुनते हैं, जो हम देखते हैं, वो हमारे माइंड में 0.5 सेकंड्स तक याद रहता है हमें. हम उसको रिमेंबर कर पाते हैं फॉर 0.5 सेकंड्स, एंड जो भी हम सुनते हैं वो हम रिमेंबर कर पाते हैं 3 to 4 सेकंड्स. ओके, उसके बाद अब हमने इन्फॉर्मेशन इनपुट कर ली. नाउ नेक्स्ट कम इज वर्किंग मेमोरी. वर्किंग मेमोरी को हम शॉर्ट टर्म मेमोरी बोलते हैं, और हम उसको टेम्परेरी स्टोरेज भी बोलते हैं, क्योंकि वो हमारे माइंड में एक इन्फॉर्मेशन को होल्ड करती है टेम्परेरी पर्पस के लिए. ओके, इन्फॉर्मेशन जब हम रिसीव करते हैं या जब इन्फॉर्मेशन कंप्यूटर रिसीव करता है तो वो कहाँ पे उसको प्रोसेस करता है? इट प्रोसेस इन सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, विच इज इक्विवेलेंट टू वर्किंग मेमोरी. ओके, अब जो हमारी इन्फॉर्मेशन है वो वर्किंग मेमोरी में आ गई. नाउ नेक्स्ट कम लॉन्ग टर्म मेमोरी.
लॉन्ग टर्म मेमोरी में क्या होता है, जो इन्फॉर्मेशन होती है वो हमारी स्टोर हो जाती है सेफ फॉर लेटर पर्पस. ओके, और हम ये कह सकते हैं कि दिस इज द फाइनल स्टेज इन द इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग मॉडल. सो इन कंप्यूटर इंफॉर्मेशन स्टोर होती है हार्ड डिस्क में, विच इज इक्विवेलेंट टू लॉन्ग टर्म मेमोरी. व्हेन इट कम्स टू कंपैरिजन विद ह्यूमन माइंड, इंफॉर्मेशन इज स्टोर टेम्परेली हेल्ड सो दैट हम इसको यूज कर सकें, ट्रांसफर कर सकें, डिस्कार्ड कर सकें इन टू लॉन्ग टर्म मेमोरी. एंड दिस मेमोरी इज ऑल्सो कंसिडर्ड एज परमानेंट इंफॉर्मेशन स्टोर. स्टूडेंट्स, विद दी हेल्प ऑफ दिस डायग्राम हम इन्फॉर्मेशन प्रोसेसिंग मॉडल को और अच्छे से समझने की कोशिश करते हैं. गाइज, दिस इज योर स्टिमुली. यहाँ से आपने एक इन्फॉर्मेशन को एंटर करा जो हमारी सेंसरी मेमोरी में रहेगी फॉर 3 to 7 यूनिट्स. इसकी जो कैपेसिटी है वो 3 to 7 यूनिट्स तक है, और जो ड्यूरेशन है एज आई हैव ऑलरेडी मेंशन कि 0.5 to 3 सेकेंड्स. जो हमारी देखने जो जब हम देखते हैं उस चीज़ को हम कितने टाइम तक रिमेंबर कर सकते हैं स्टूडेंट्स, फॉर 0.5 सेकेंड्स तक. एंड जो हम सुनते हैं विद द हेल्प ऑफ आवर ईयर्स वो हम 3 to 5 सेकेंड्स तक उसको रिमेंबर कर सकते हैं. उसके बाद जिस टॉपिक पे हमने अटेंशन दिया था उसको सेंसरी मेमोरी ने अपने इनपुट करा, देन उसने कहाँ पे शिफ्ट करा, वर्किंग मेमोरी में. वर्किंग मेमोरी में हम उसको 7 to 9 चंक्स में रख सकते हैं. ये एक मिलर का कॉन्सेप्ट था, वन ऑफ द साइकोलॉजिस्ट मिलर, उन्होंने एक्सप्लेन करा था. चंक्स बेसिकली मीनिंग जब आप किसी भी बड़ी इन्फॉर्मेशन को छोटे छोटे पार्ट्स में डिस्ट्रीब्यूट कर देते हो तो आप उसको ईजीली लर्न कर पाते हो. यहाँ पर जो आपका ड्यूरेशन रहता है वो 5 to 15 सेकेंड्स रहता है. आफ्टर दैट हमारी जो वर्किंग मेमोरी है वो हमें एनकोड करके लॉन्ग टर्म मेमोरी में चली जाती है. उसकी जो कैपेसिटी होती है दैट इज कम्प्लीटली इनफाइनाइट एंड ड्यूरेशन इज कम्प्लीटली परमानेंट. जब तक स्टूडेंट्स आप किसी भी चीज़ को रिहर्सल नहीं करोगे या रिवीजन नहीं करोगे आपको वो चीज़ याद नहीं रहती. जब आप उसको रिहर्स करते हो और रिवाइज करते हो उसके बाद वो रिट्राइव कर देती है, क्योंकि सारा काम कौन प्ले करता है, वर्किंग मेमोरी. नाउ सो स्टूडेंट्स, इज एवरीथिंग एक्सप्लेन्ड बाय द ग्राफ, बट स्टिल सम इम्पॉर्टेंट पॉइंट नीड्स टू एक्सप्लेन ऑफ IPM. फर्स्ट इज चंक्स. चंक्स आई हैव ऑलरेडी एक्सप्लेन कि कोई ऐसी प्रोसेस जहाँ पे आप लार्ज इन्फॉर्मेशन को छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइड करते हो. सेकंड इज डुअल प्रोसेसिंग. स्टूडेंट्स, यहाँ पर अगर आप केवल मुझे सुन पा रहे हो, यू आर नॉट एबल टू सी एनीथिंग, तो आप उतने अच्छे से लर्न नहीं कर पाओगे. बट इफ़ देयर इज़ अ कॉम्बिनेशन ऑफ वर्बल प्लस विजुअल तो ये आपके लिए कम्फर्टेबल हो जाएगा रिमेंबर करने में. थर्ड इज रिहर्सल. रिहर्सल एक प्रोसेस है जहाँ पे कोई भी इन्फॉर्मेशन को आप ओवर एंड ओवर अगेन रिपीट कर रहे हो या उसको रिहर्स कर रहे हो तो ईजिली ट्रांसफर हो जाती है लॉन्ग टर्म मेमोरी में. यहाँ पे कुछ वेज हैं जिसकी हेल्प से हम इन्फॉर्मेशन को अच्छे से गैदर कर सकते हैं लॉन्ग टाइम के लिए. फर्स्ट इज मीनिंगफुल प्रोसेसिंग. अगर आप इन्फॉर्मेशन को लर्न कर रहे हो या उसको रिलेट कर रहे हो किसी मीनिंगफुल पर्पज से तो आप उसको लॉन्ग टाइम तक याद रख पाओगे. अगर आप उसको रिलेट कर रहे हो किसी ओल्ड इन्फॉर्मेशन के साथ या फिर आप निमोनिक्स बना रहे हो, जैसे आई एम बिजी, सो बेसिकली आई स्टैंड फॉर इंट्रोडक्शन, बी स्टैंड फॉर एक्स वाई जेड थिंग, निमोनिक्स बना के यू कैन लर्न द इन्फॉर्मेशन in a very comfortable manner. These are some ways of organizing information with the help of charts and matrix, with the help of hierarchies, outline karke ya highlight karke, and with the help of graphs and maps you can remember the information for a longer time. So students, this is all about information processing model and this is our practice question. Please write your answer in the comment section below. सो स्टूडेंट्स, आपको एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग हो गई होगी इन्फॉर्मेशन प्रोसेसिंग मॉडल की. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए. और आपकी कोई भी इन्फॉर्मेशन के लिए या कोई भी इशू के लिए यू कैन राइट अस, आवर डिटेल्स आर मेंशनड. थैंक यू सो मच.